ਸਸਿਕਾਲ ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕਮ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਐਟ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਫ 10:20 ਇਨ ਦਾ ਮਿਡਨਾਈਟ ਆਫ ਅੱਜ ਦਿਨ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸੋਮਵਾਰ ਤਰੀਕ ਹੈਗੀ ਅੱਜ 15 June 2020 COVID-19 ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਾਕਟਰ ਮਨਜੀਤ ਸੋਢੀ ਦਾ ਚੈਨਲ ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਲੰਬੇ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਵੀਡੀਓ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ कि ये कोई खबरां दा चैनल नहीं है, ये कोई पॉलिटिकल वोटां दी गिनती दी फाइनल स्टेजां दा कोई चैनल नहीं है। ये सिर्फ ते सिर्फ वो चैनल है जिहड़ा कि दुनिया दे विच एक पॉजिटिव क्रिएट करन दी कोशिश और एग्जैक्ट और सही एंड मोटिवेशनल कोई स्पिरिट दी गल जां कोई साइंटिफिक स्टडी जिहड़ी कि सही ढंग नाल गल कही जा सके जां एक मेडिकल टीम ऑथेंटिसिटी नाल जिहड़ी गल कह सकदी है, ये वो चैनल है। तुहाडा सारिआं दा स्वागत। अज COVID-19 कोरोना वायरस पैंडेमिक कोरोना वायरस केस हो चुके हैं पूरी दुनिया के 77,72,616 मौत हो चुकी हैं, 4,28,901 पॉजिटिव, बार बार पॉजिटिव गल 39,86,582 जिहड़ा कि 40,00,000 पेशेंट ठीक भी हो चुके हैं, जिन्हों चो 33,57,133 एक्टिव ने। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿੱਥੇ 5% 3% ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੇ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ 2% ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੈਗਾ 53,568। 98% ਮਾਈਲਡ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਨੇ। ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਅੱਜ ਸਿੰਪਟਮਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਕਲੋਜ਼ਡ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਰਿਕਵਰਡ ਤੇ ਡਿਸਚਾਰਜ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ 29,86,582 90% ਨੇ ਔਰ ਮੌਤਾਂ 10% ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ 19% 15% 18% 12 ਤੋਂ ਅੱਜ ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਉਹ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਵਰਲਡ ਕਰੋਨੋਮੀਟਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਅਨਲੌਕ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ, ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਅਨਲੌਕ ਕੀਤਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਨਲੌਕ ਕਰਨਾ ਸਟੈਪ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਰਾਈਟ ਸਟੈਪ ਸੀਗਾ। 8 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਲੇਕਿਨ 213 ਕੰਟਰੀਜ਼ ਔਰ ਟੈਰੀਟਰੀਜ਼ ਐਂਡ 2 ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ 42ਵੇਂ ਤੋਂ ਕਦੀ 24ਵੇਂ ਕਦੀ 14ਵੇਂ ਤੇ ਅੱਜ ਚੌਥੇ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ 3,10,367 ਲੈ ਕੇ 764 ਨਵੇਂ ਕੇਸ ਨੇ, ਮੌਤਾਂ 88,095 ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ, 5 ਮੌਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਨਵੇਂ ਲਾਸਟ ਐਪੇ ਉਹਦੇ ਅਪਡੇਟ ਕਰਨ ਤੋਂ 1,55,290 ਠੀਕ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਅਮੈਰੀਕਾ, ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ, ਰਸ਼ੀਆ ਦੀਆਂ ਫਿਗਰਸ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਨੇ, ਮੁਨਾਸਿਬ ਸਮਝਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਯੂਕੇ, ਸਵੀਡਨ ਕਈ ਮੁਲਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਫਿਗਰਸ ਦੇਣੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਰਲਡ ਨੂੰ ਇੱਕ ਧੋਖੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਇੱਕ ਵਰਲਡ ਦੇ ਕਰੋਨਾਮੀਟਰ ਦੇ ਆਪਣੀ ਫਿਗਰਸ ਨੂੰ ਐਨੇ ਜਾਂ ਨਾ ਲਿਖਣਾ, ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕਿ ਸੋਸਾਇਟੀ ਟੁਵਰਡਸ ਦਾ ਹਿਊਮੈਨਿਟੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਇਰਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਹੈ, 8,730 ਕੇਸ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ, 71 ਹੋਰ ਹੋ ਗਏ। ਮੈਕਸੀਕੋ ਕਾਫੀ ਮਾੜੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਚ ਹੈ, 16,448 ਤੇ 508 ਨਵੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਸਥਿਤੀ ਚ ਨਹੀਂ ਹੈ, 1,32,405 ਕੇਸ ਲੇਕਿਨ 6,472 ਕੇਸ ਨਵੇਂ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, 2,551 ਮੌਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਚ ਆਂਕੜਾ ਵੱਧ ਕੇ 88 ਹੋਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈ ਸੀਨੀਅਰ ਡਾਕਟਰ ਡੈਡੀਕੇਟਡ ਕਮਿਟਿਡ। ਅੱਜ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲੂਟ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵਰਲਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੈਸਟ ਆਈ ਹੈਡ ਬੀਂਗ ਐਸਐਮਓ ਇੰਚਾਰਜ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ 4 ਲੜਕੀਆਂ 4 ਲੜਕੇ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਅੱਜ 24 hours ਡਿਊਟੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਡਾਕਟਰ ਜਗਿਆਸਾ, ਔਰ ਮਾੜੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਨ ਬੀਅਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਸਟ੍ਰੇਨ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਬਹਾਨੇ ਬਣਾ ਕੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਸਿੰਪਥੀ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਡਿਊਟੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਲਾ ਮੌਲਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰਸ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਅਸੀਂ ਘਰ ਬੈਠ ਜਾਈਏ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਮੁਨਾਸਬ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਡਾਕਟਰ ਜਗਿਆਸਾ, ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਡਾਕਟਰ ਵਿਵੇਕ ਔਰ ਸਾਡੇ ਚੀਫ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਬਾਊ ਜੀ ਰਾਮ ਬਹਾਦਰ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਅਨਲੌਕ 8 June ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਨਵੇਂ ਕੇਸ ਜਿਹੜੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ 1,07,719 ਆਏ, 9 ਤਰੀਕ ਨੂੰ 1,21,118 ਆਏ, 10 ਨੂੰ 1,35,638 ਆਏ,
11 तरीक जून नू 137928 आए ते 12 जून नू 141973 आए। ए फिगर ग्राफ से दस रहा है डे बाय डे लॉक अनलॉक नू लॉक नू जो लॉकडाउन नू जो अनलॉक किया 6 जून नू पूरे इंडिया दे विच ता इदां जिहड़े कोरोना वायरस केसेस पैंडेमिक जिहड़ा सीगा उह बाहर आउणा बाहर कढ़णा भी जरूरी सीगा लेकिन हर रोज केस वधे। मैं डॉक्टर डॉक्टर विवेक मल्ल नूं इह पुछणा चाहांगा कि वर्ल्ड दे विच की स्ट्रैटेजीज कोई नवे ट्रेंड्स कोई वैक्सीन की गल कोई होर टैंपरेचर स्टडी की गल दे उत्ते ब्रीफ दे विच 2 मिनट दे विच अद्धे मिनट दे विच डेढ़ मिनट दे विच तुसीं गल कंप्लीट करो। डॉक्टर विवेक थैंक यू सो मच सर। गुड ईवनिंग एवरीवन। सर द लेटेस्ट स्टडी फ्रॉम कैम्ब्रिज इज कमिंग इन अकॉर्डिंग टू देम 11 डिग्री तो कट 50 डिग्री फेरनहाइट तक उन्होंने टेस्ट किया कि इफ टेंपरेचर फॉल्स बिलो 11 डिग्री सेल्सियस द हाईएस्ट नंबर ऑफ केसेस आ रहे हैं टेंपरेचर द इफेक्ट प्रूव हो चुके हैं सर बट अबव दैट कि 40 डिग्री 50 डिग्रीज या बहुत गर्मी होंगी है तो मतलब केसेस घट जाएंगे आउटब्रेक घट होगी वो नहीं प्रूव है सर। गल की थी। मैं जिथे अपने देश के प्रधानमंत्री साहब WHO थैंक्स करदा उत्थे साडे चीफ मिनिस्टर साहब पंजाब सरकार के कैप्टन साहब अमरिंदर सिंह जी और उत्थे साडे हेल्थ सैकटरी श्री अनुराग अग्रवाल साहब उत्थे साडे जिले के कपूरथले जिले तो DC साहब DP उपल जी मैडम जी एंड इस साडे एरिए काले सिंह और लोकल श्री वरिंदर पाल बाजवा जी साडे SDM साहब और मेरे सिविल सर्जन डॉक्टर गुरमीत जसमीत कौर बाबा जी मेरे ACS डॉक्टर रमेश बंगा जी बाकी सारे नोडल अफसर और मतलब उन्होंने सारे का व्यू ईवन मेरा एपिडमोलॉजिस्ट ने जो पूछा अपने डॉक्टर अरजीत भगत ने भी इन्होंने सारे ने मैं अपने डॉक्टर कम्यूनिटी ने जो गल कर रहा था तो इन्होंने सारे का एक सुजेशन वो मैं बाद दसदा पहला डॉक्टर जगैसा ये हूँ कि तुम जे राय गवर्नमेंट तक पहुँचानी चाहो तो ये जरा अनलॉक किया लॉकडाउन करना चाहिए नहीं करना चाहिए सेहत नहीं ठीक है चेहरे तो जैक्सिस जो है टोटली डिफरेंट है लेकिन वी आर क्रिएटिंग द हिस्ट्री ये हिस्ट्री लिखो रही है असि तंग होकर भी सेवा के लिए कम्यूनिटी हाजिर है। डॉक्टर जी कैसे थैंक यू सर गुड इवनिंग। देखो अनलॉक तो करा वो भी बहुत जरूरी था अनलॉक करना सर अगर अनलॉक ना किया होता तो जितने केसेस बाहर निकले वो भी ना निकलते। अब अनलॉक करके एक बार केसेस बाहर आ गए हैं पर जो मैं फील करती हूँ जो माइंडसेट है लोगों का ना वो नहीं चेंज हुआ लॉकडाउन के बाद। अब जैसे ही उनको अनलॉक मिला है लोगों को लगता है वी आर फ्री वो घूमना फिरना और बाहर निकलना क्लस्टर में रहना हर जगह पर इकट्ठे होना वो सब दोबारा शुरू हो गया है। ये सब चीज़ों को देख के मुझे लगता है कि लॉकडाउन होना बहुत ज़रूरी है। हम इकॉनमी के बारे में सोचते हैं अगर हम ही ना रहे तो इकॉनमी का हम क्या करेंगे इकॉनमी तो शायद हम फिर बना लेंगे पर अगर लॉकडाउन हो जाता है हम लोग सब ठीक रहेंगे तो इकॉनमी तो बन ही जाएगी सर। आई फील लॉकडाउन हो जाना चाहिए विद वेरी लिमिटेड मूवमेंट जिसमें सिर्फ एसेंशियल नीड्स चलती हैं वो होना ज़रूरी है अदरवाइज केसेस आर गोइंग टू राइज जस्ट लाइक दैट और किसी का भी बचाव बहुत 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 मुश्किल होने वाला है। डॉक्टर जगैसा जी ने ताड़ा पहला तो बहुत बहुत धन्यवाद। डॉक्टर जगैसा उन्होंने जी गल कही एक जलंधर के लीडिंग बिजनेसमैन ने लेडी ने संगीत ने बहुत तगड़े प्रेमी उन्होंने भी एक बार मैं रेडियो से गल सुन लिया कहते हूँ फायदे नुकसान की गल ना सोचो
हुण तो सिर्फ सिर्फ ये सोचो कि जीना है और अपने इंपलाइज नु जीदे रखना है, चार दिन रोटियां भी खिलाउणियां पै गईयां तो वह भी खिलाउणियां, किसानां ने झोना लाउणा है उल्ले भी सानू लेबर चाहीदी है, पहला कणक तां कट लई आ, लेकिन आउण वाले समें दे विच परम पिता परमात्मा दी बहुत कृपा रही है, कोई तीन दिन तो ज्यादा मैं दावे ना कह सकदा भुखा नहीं रहा, कोई किसी नु प्रॉब्लम नहीं, कई कुछ हो गया, दिल्ली दे हालात बहुत माड़े आ, अमृतसर दा लुधियाणे दा जलंधर दा काफी इदां दा हो रहा, साडे अपने पंजाब दे विच कपूरथले दे विच बहुत सुख शांति है। मैसेज भी पहला करोना इना डर एडा हुण तुसीं डरदे ही नहीं, करोना इत्थे आ गया, फिर कई कई वीडियो तो बड़े चौड़े होकर गल्ला करते हैं, इदा दी नेगेटिव वीडियो जिहड़े शेयर कर रही हैं मैं, इन्हां दे स्ट्रिक्ट एक्शन चाहांगा भी हुंदा ही कख नहीं जी, ऐ ही कख नहीं, वो ठीक है 85% करोना किसी के मुंह दे विच आ जाएगा, वो गारगल जां उहदा गर्म पानी जां उहदा नहीं ठीक लगेगा, सीरियस थोड़ा होएगा प्रॉब्लम आएगी, लेकिन तुसीं क्यों नहीं समझदे पूरी दुनिया हिली पई है, प्लीज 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 मैं सरकार नूं चाहांगा, पहला साडे चीफ फार्मासिस्ट राम बहादुर जी व्यू दसो जी वी लॉकडाउन चलना चाहिए जां नहीं चलना चाहिए, किदां तुसीं पेशेंट रोज तुसीं पेशेंट्स नूं डील करदे आ, उहनां दी सोच च कोई लगदा कि उह सीधे सो रहे ने, प्लीज। थैंक यू सर। लॉकडाउन का मसला है, बेसिक रिस्ट्रिक्शन थोड़ी घटाते हैं जान लॉकडाउन मसला है, क्योंकि आम 30% लोग तो बहुत ध्यान नहीं दे रहे, बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे रहे भी आप किसी महामारी नाल जूझ रहे हैं, ये महामारी साढ़े वास्ते कितनी घातक है, उन्होंने ध्यान ही नहीं है, एटलीस्ट उन्होंने असी कराना है भी असी इस महामारी तो बचना है, उन्होंने मैंटेलिटी या उन्होंने सोच में आए कि ये जी है महामारी तो बचना है, उन्होंने ये कराने लिए उन्होंने उन्होंने मन में बिठाने लिए जरूर लॉकडाउन बड़ा जरूरी है, मां को फर्द होना चाहिए, रिस्ट्रिक्शन बेशक रिस्ट्रिक्शन काट देते हैं जान, लेकिन लॉकडाउन मस्त है मेडिकल स्पेशलिस्ट इंचार्ज कोरोना टीम जलंधर तो उन्होंने जो टेलीफोन से गल की मैं म्यूटेटेड आ गया जी फलाना हो गया फलाना, वो कहते डॉक्टर मजीत सिक्वेंसिंग जी जीन दी आरएनए कोड नूं सिंगल स्टैंडर्ड फलाना जिहड़ा सारा चक्कर म्यूटेशन तां हजे होई नहीं है, ये कि गल्लां करदे वी म्यूटेटेड आ गया जी 5-7 स्ट्रेन आ गया ते कुछ करेगा नहीं, कई कई बड़े तगड़े तगड़े इंटेलेक्चुअल से इदां दी गल्लां करदे ओह कहिंदे नहीं ये सार्स पहला आपां इहनूं कोवा 1 सार्स एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम करके बाद च नहीं, अमेरिका ने सिर्फ तो सिर्फ अमेरिका ने पेटेंट किया जीन सिक्वेंसिंग जिहड़ा कि उहदा स्ट्रक्चर केमिकल स्ट्रक्चर की हैगा सारा कुछ इदां, फिर म्यूटेशन म्यूटूशन कहिंदे कोई नहीं, नो डाउट देयर आर टू स्ट्रेन जिहड़ियां कि इंडिया दे विच प्रेवलेंट ने जिहड़ी कि इंडिया दे विच आ रही है लैस वी दा मोर, लॉकडाउन जदों मैं गल कीती ते लॉकडाउन दे नाल ही उह कहिंदे इदां दे बस्ट होणे आ, इह प्राइमरी वेव सैकेंडरी वेव टर्शरी वेव इह सारा कुछ महामारियां दा इक रूटीन हैगा, एक्सपर्ट नाल ही कहंदे जी प्लेटू ते हो गया, ओह कहंदे कित्थे प्लेटू ते हो गया थल्ले तो फाल आए ने क्यों कही जाते क्यों घबरा कर रहे हैं, दोस्तों ये चैनल डॉक्टर मनजीत सोडी यूट्यूब चैनल सिर्फ तो सिर्फ साइंटिफिक स्टडी के उत्ते जो कि ऑथेंटिसिटी नाल गल हो रही है वर्ल्ड दे विच ओह कहण दी कोशिश करदा, डॉक्टर विवेक जी लॉकडाउन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? सर इग्नोरेंस इज ब्लिस एक कहावत है, तो आप पर है ना इग्नोरेंस तो मतलब आई थिंक लॉकडाउन इज द ओनली वे दैट we can sustain this economy, is to alawa ta sir there is no other way, yaha ta sir we as like human beings aap ek sochiye theek hai sir 85% loka nahi kuch ho reha but there are at least people dying and the empathy ta rakhni chahidi hai kise layi, acha hun 4 din 8 tarikh to ajj 15 ho gaye hafta ho gaya je aap incubation period di gall kariye jehda 2 to 14 days baad 25 days baad 35 6 days vi aa gaya, eh aun wale 3-4 hafte sade layi bahut crucial hai, ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਣਾ ਜੇ ਆਪਣਾ ਧਾਰਮਿਕ ਪੱਖ ਵੀ ਲੈ ਲਈਏ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ
जो भी सूर्य ग्रहण लगता आप दान पुन आप शरारा करते हैं सची उन्होंने गलों का भी माड़ा मोटा महत्व हैगा जिथे मोदी साहब ने घंटिया खड़काइया सची माड़ा मोटा वह भी लोगों ने चाहे मजाक लिया घंटिया खड़काया करोना कख नहीं होना पर जे सची मुची घंटिया अंतलियां खड़का लिया और सची मुची जे दान पुन अपने आप नू कर दिता और सची मुची जे दान पुन ने अपनी सेवा समाज की देती तो तुम देश नू बचा सकोगे अपने समाज नू बचा सकोगे। ए मैं डॉक्टर जग्यासा डॉक्टर विवेक बाब बाबूजी राम बहादुर जी और मेरे हवन प्यारे कैमरामैन अमन का मैं धन्यवाद करता है। मैसेज देना चाहांगा पूरी दुनिया नू अज 15 जून 2020 नू रात नू 10:35 ते कि लॉकडाउन एक महीने लई कैप्टन साहब अनुराग अग्रवाल साहब सारी एडमिनिस्ट्रेशन नू एक कॉमन मैसेज दे नाल जिहड़ा कि पहले मैं साइलेंटली भेजा सीगा वी लॉकडाउन होर होना चाहीदा है होर होना चाहीदा क्योंकि इहदे आउटबर्स ਇਹਦੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਵੇਵ ਸੈਕੰਡਰੀ ਵੇਵ ਆਉਣ ਤੇ ਹਜੇ ਆਪਾਂ ਹੈਲਥ ਸਿਸਟਮ ਇਹਦੇ ਸੈਂਪਲਸ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਨੂੰ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਇਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵਾਲੇਕਮ ਸਲਾਮ ਨਮਸਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਤੇ ਜੈ ਹਿੰਦ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੈ ਹਿੰਦ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ।